हेलो फ्रेंड्स, आज हम गए थे अनप्लग्ड, जो कि है प्ले जोन फॉर किड्स, जहां हमने की खूब सारी मस्ती। आप भी देखिए हमने क्या क्या मस्ती की वहां। देखो काबू अपने मस्त खेल रहा है। काश हमारे बचपन में भी ऐसी गेम्स होती। हमारे बचपन में ऐसी गेम्स क्यों नहीं थी? हमारे बचपन में बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं था खेलने का। हाँ, पर फिर भी हमने अपना बचपन पूरा एंजॉय किया। इनके लिए तो बेचारों के लिए स्पेशल जगह होती है जहाँ पे एंजॉय कर पाते हैं। बाकी तो अदरवाइज टीवी में रहते हैं और पढ़ाई में। अब आएगा काबू फिर से। कीबू दीदी चाय बना रही है आपके लिए। चाय कीबू दीदी बना रही है काबू आपके लिए चाय। लेके जाओ शाबाश। ये देखो कैसे लेके जा रहा है। ये खुद ही सीख गया इसको ले जाना लाना। वाह यार काबू, तो खुद ही सीख गया कैसे लेके जाना है, ऊपर कैसे लाना है। वेरी गुड।
कि वो देखो अकेला है बेटा। मैं जाती हूँ। देखना भी इसके ऊपर जंप कर देगी वो कोई। बाबू खड़ा हो जाओ, खड़ा हो बेटे, ऐसे जंप कर देगा कोई तेरे ऊपर। काव्यांश ऐसे जंप, कोई जंप कर देगा आपके ऊपर ऐसे। काव्यांश बेटा नीचे। वो यहाँ से आ रही है कि वो दीदी, यहाँ से, वहाँ से जाओ स्लाइड पे। कि वो तेरा भी छोड़, यहाँ ला दे इसको, यहाँ आगे ला के ना बेटा, यहाँ। हाँ रहने दे, छोड़ दे। मम्मी बहुत लंबी नहीं है बेचारी, पापा छोटे, पापा नहीं है ये बेटा। ये है मम्मा, ये है कीबू और ये है काबू। मैग्नेट। और ये क्या है? यार ये बड़ा सुंदर लगा मुझे, इतना सुंदर। मजेदार है। वहाँ वो ब्लॉक्स है, ये देखो ब्लॉक्स, मैग्नेटिक ब्लॉक्स है। यहाँ पे कुछ भी बना लो, बच्चे कुछ भी बना सकते हैं यहाँ पे। देखो अब काबू आएगा वहाँ से। 1 2 3 गो। ये वो बैठ गई किचन में। ये वो किचन देखो दीदी कैसा है, बहुत अच्छा है। ये है कीबू का किचन। कीबू चाय वगैरह पिला दे यार, चाय नहीं पिला सुबह से, चाय पिला दे बढ़िया से। चलो सबसे पहले दूध ढूंढती हूँ कहाँ रखा है। दूध ढूंढ ले, दूसरों का किचन है ना, तुझे तो पता नहीं होगा कहाँ रखा है। ये देखो फ्रेंड्स कितनी सुंदर डॉल है यार, काश हमारे बचपन में भी ऐसे गेम्स होते, कितना मजा आता ना। जब तक कीबू चाय बनाती है तब तक मैं
काबू को दिखाती हूँ कि वो अच्छी सी चाय बनाई होगी कि बढ़िया सी। अगर कुछ मिलेगा भाई वो आपका किचन बहुत मैसी है, अपने किचन में थोड़ा सुंदर तो करो। करते हैं। देखो काबू अपने मस्त खेल रहा है। काश हमारे बचपन में भी ऐसी गेम्स होती। हमारे बचपन में ऐसी गेम्स क्यों हुई? हमारे बचपन में बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं था खेलने का। हाँ, पर फिर भी हमने अपना बचपन पूरा एंजॉय किया। इनके लिए तो बेचारों के लिए स्पेशल जगह होती है जहाँ पे ये एंजॉय कर पाते हैं। बाकी तो अदरवाइज टीवी में रहते हैं और पढ़ाई में। अब आएगा काबू फिर से। कीबू दीदी चाय बना रही है आपके लिए। चाय कीबू दीदी बना रही है काबू आपके लिए चाय। लेके जाओ शाबाश। ये देखो कैसे लेके जा रहा है ये खुद ही सीख गया इसको ले जाना लाना। वाह यार काबू तो खुद ही सीख गया कैसे लेके जाना है, ऊपर कैसे लाना है। वेरी गुड। फ्रेंड्स मैं आपको दिखाती हूँ पॉट कैसा बनाया हुआ है यहाँ पे। पॉट, ये पॉट है। ये हाउस मुझे बहुत सुंदर लगा यार सीरियसली। कीबू को कुछ नहीं मिल रहा है तो मुझे लगता है आज हमारे को चाय भी नहीं मिलेगी। अगर कीबू को कुछ नहीं मिलेगा तो चाय भी नहीं मिलेगी। वो देखो कैटल आपके पैर के पास है। कैटल नीचे, कैटल बेटा पैर के पास पड़ी हुई है। हाँ फुल। वाह ये अलग ही कारनामे कर रहा है। कीबू ने हमारे लिए ये बनाया है, ये बनाया है, ये बनाया है। बनाने वाला कुछ नहीं था, काबू ने खा लिया सब कुछ। काबू क्या क्या खाया? ये लो ग्रेप्स खा लो। ग्रेप्स खा लिए ग्रेप्स आपने? आपको हमें मस्ती करते देखना पक्का अच्छा लगा होगा। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।